वैद्य जी करनाल की तरफ से सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए ऐसा है, हमारा टाइम 10 से 6 बजे तक, सुबह 10 से शाम के 6 बजे तक आप फ़ोन करके मेरे से बात कर सकते हैं। उससे पहले या उससे बाद में मेरे से बात करने का कष्ट ना करें। धन्यवाद। आज जो बात करने जा रहे हैं खांसी की, ऐसी खांसी जो कफ वाली हो, जिसमें कफ गले में चिपका हो और कफ निकल ना रहा हो और बहुत दिक्कत हो रही हो सांस लेने में। इसके लिए घरेलू इलाज क्या है? इसके लिए है हमारे पास मुलट्ठी और आंवला। देखिए थोड़ा थोड़ा ले लीजिए, 25-25 ग्राम ही बहुत है। 5 ग्राम सुबह, 5 ग्राम शाम को, 10 ग्राम हो गया। 5 दिन आपका चल जाएगा। अब आ जाता है प्रातः शाम आपने लेना है कि कैसे लेना है। प्रातः नाश्ता करने के 1 घंटे बाद ले सकते हैं, रात को सोते समय ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा कम गर्म पानी से लीजिए। घरेलू चीज़ें हैं, प्रयोग कीजिए, इसका फ़ायदा उठाइए। मेरे वैद्य जी करनाल चैनल को लाइक शेयर कीजिए ताकि ज़रूरतमंद को फ़ायदा मिल सके इसका घरेलू चीज़ से। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। सुबह फिर मिलेंगे इसी प्रकार किसी न किसी घरेलू चीज़ के साथ।